सो हे गाइस, वेलकम बैक माय अनदर ब्लॉग। और मैं सैफ संदीप और आज बनाने जा रहा हूँ मैं चिकन रोस्टेड चिकन दम बिरयानी। तो चलिए बनाते हैं, मिलते हैं वीडियो में। सो गाइस, अभी हम ऑनियन फ्राई करेंगे, जिसको हमने पतला स्लाइस काट दिया था बिरयानी के लिए। इसको गोल्डन ब्राउन करेंगे। देखिए दोस्तों, अभी हम ऑनियन फ्राई कर रहे हैं और एक साइड करके हम चिकन को मैरिनेट। तो दोस्तों, अभी हमने 1 किलो चिकन करी कट काट दिया है। अब इसको मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले डालेंगे हम ये जिंजर गार्लिक, पुदीना और खड़े मसाले का पेस्ट। और फिर इसके बाद डालेंगे 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच कश्मीरी चिली, 1 चम्मच हल्दी और धनिया, 1 चम्मच और गरम मसाला 1 चम्मच और आधा चम्मच चाट मसाला। और लास्ट में डालेंगे इसमें दही। और अब इसमें डालेंगे 3 बड़े चम्मच दही। इसको अब अच्छे से मिक्स करेंगे और आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे। जब तक अपना चिकन मसाले सोख लेता है, तब तक अपने चावल बनाने की रेसिपी तैयार करते हैं। दोस्तों, अपना चिकन मैरिनेट हो चुका है। अब इसको आधा घंटे के लिए साइड रखेंगे, तब तक अपना दूसरी प्रिपरेशन करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे चावल का यूज़ किया मैंने, बासमती चावल 1 kg है। इसको भिगा दिया है मैंने और इस साइड पानी चढ़ा दिया मैंने चावल के लिए। खड़े मसालों का तड़का मार के जैसे बॉयल होता है पानी, तो डालते चावल को हमको पूरा नहीं पकाना, हमको पकाना है 90%। 10% दम मार के पकाएंगे बिरयानी के साथ। दोस्तों, तेल अब अपना गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। इनको 1 से 2 मिनट पकने देंगे। उसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली। इसको 1 मिनट घुमाएंगे। इसमें ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते। अब इसमें ऐड करेंगे मैरिनेटेड चिकन। उसको पकाएंगे अच्छे से। जब तक अच्छे से पक नहीं जाएगा, इसको भी हमने 90% पकाना है, 10% दम मार के। दोस्तों, अपना चिकन अच्छे से भुन चुका है और पक भी गया है। चिकन ने रोगन भी छोड़ दिया। अब इसमें ऐड करेंगे राइस, मारते इसमें दम। तो दोस्तों, अब चिकन में डालेंगे राइस को। अच्छे से फैलाएंगे। और कुछ पुदीने के पत्ते डालेंगे और थोड़ा फाइनल टचअप देंगे अच्छा दिखने के लिए। और थोड़ा ब्राउन ऑनियन डालेंगे ऊपर से। देखिए दोस्तों, अपनी बिरयानी का कलर 1 नंबर आ रहा है। और इसको दम मारेंगे। दोस्तों, अब मैंने बिरयानी के बर्तन को सिल्वर फॉइल से कवर कर दिया। अगर आपके पास सिल्वर फॉइल नहीं है तो आप कोई सा भी ढक्कन यूज़ कर सकते हो। अब इसको 3 से 4 मिनट और पकाएंगे, फिर खोलेंगे, आपको दिखाएंगे कि अपना बिरयानी फाइनल में कैसे तैयार हुई है। दोस्तों, 5 मिनट हो चुके हैं और अपनी बिरयानी अच्छे से पक चुकी है। आप कलर ही देख सकते हैं, मैं आपको चला के दिखाता हूँ अच्छे से। हाँ, 1 नंबर कलर है दोस्तों।
और ये देखिए चिकन लेग पीस क्या जूसी हो रखा है। अब इसको खाएंगे कुछ देर बाद। दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना है। ऐसी कुकिंग ब्लॉग देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बाय बाय।